हेलो, मैं हूँ निष्ठा और आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो सॉरी, हिचकी। तो आज का हमारा टॉपिक है, आखिर हमें हिचकी आती क्यों है। जब भी हिचकी आती है तो बहुत तकलीफ़ होती है, तो पर आती क्यों है हम जानते हैं। तो आज जान लेते हैं। चलिए, हमें हिचकी क्यों आती है। जब किसी को हिचकी आती है तो ये कहा जाता है कि या तो उसको कोई याद कर रहा है या उसने कोई चीज़ चुरा के खा ली है। पर ये सब झूठ है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये सब कहावतें निराधार हैं। हिचकी आना कोई रहस्य की बात नहीं है। ये शरीर की एक प्रतिवृत्ति, रिफ्लेक्स क्रिया है जिससे द्वारा शरीर अपनी सुरक्षा स्वयं करता है। प्रश्न ये उठता है कि आखिर हमें हिचकी आती क्यों है। हमारी छाती और पेट के बीच में एक डायफ्राम होता है। अंदर की ओर सांस खींचते समय ये डायफ्राम नीचे चला जाता है और पेट को दबाता है, जिससे फेफड़ों में हवा भर जाती है और ठीक वैसे ही ये सांस बाहर निकालते समय ऊपर आ जाता है, जिससे हवा फेफड़ों से बाहर निकल जाती है। इस प्रकार ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता रहता है। सांस लेने की क्रिया बिना आवाज़ किए चलती रहती है। यह डायफ्राम एक पिस्टन की तरह काम करता है। कभी कभी पेट में गैस या अम्लता मतलब एसिडिटी बढ़ जाने के कारण यह डायफ्राम उत्तेजित होकर सिकुड़ जाता है, मतलब छोटा हो जाता है। ऐसी स्थिति में फेफड़ों में जाने वाली हवा रुकावट के कारण एक अजीब सी आवाज़ करने लगती है और इसी आवाज़ को हम हिचकी आना बोलते हैं। अतः हिचकी आना एक ऐसी क्रिया है जिसके द्वारा पेट में बनी गैस या अनवांछित भोजन, मतलब जो अननेसेसरी गैस होती है या अननेसेसरी खाना जो हम खा लेते हैं, उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है, जिससे सांस लेने में कोई भी रुकावट ना आए। शराब पीने या पास में किसी ट्यूमर के हो जाने पर भी यह डायफ्राम सिकुड़ जाता है और हमें हिचकी आने लगती है। बहुत खाने पीने या जल्दी जल्दी खाने पीने से भी हिचकियाँ आने लगती हैं। ये खनिज तत्वों के विकारों या ब्रेन स्टेम के रोग का लक्षण भी हो सकता है। ठंडा पानी पीने से हिचकी आना बंद हो जाती है, क्योंकि ठंडे पानी द्वारा डायफ्राम में पैदा हुई उत्तेजना समाप्त हो जाती है। इसलिए हम बोलते पानी पी लो, हिचकी बंद हो जाएगी। और वह सामान्य रूप से ऊपर नीचे गति करने लगता है। थोड़ी देर सांस रोकने से भी हिचकी बंद हो जाती है। अचानक ही किसी डरावनी चीज़ को देख लेने से भी हिचकी बंद हो जाती है। यदि हिचकी आना काफ़ी समय तक बंद ना हो तो डॉक्टर की सलाह लेना बहुत आवश्यक हो जाता है। आमतौर पर ऐसी स्थिति में 5 से 10% कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ऑक्सीजन में सांस लेने को कहा जाता है। क्लोरोप्रोमेजिन से भी हिचकी आना बंद हो जाती है। तो अब हमें समझ में आया कि हिचकी आखिर आती क्यों है। किसी के याद करने से हिचकी नहीं आती है, ये हमारे अंदर ही शरीर में ऐसी कोई प्रोसेस होती रहती है जिससे हमें हिचकी आने लगती है और हिचकी आना बंद भी हो जाती है। तो आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे एक उम्मीद भी मिलेगी कि हाँ, मैं अच्छी वीडियो बना के आप लोगों के लिए भेज रही हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय।